अगर आपके खाने में अगर नमक ना हो तो आपका खाना कैसे लगेगा? उस खाने का कुछ भी स्वाद नहीं होगा। वैसे ही दोस्तों, अगर आपके वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट्स का आप यूज़ नहीं करोगे तो दोस्तों आपका वीडियो भी अच्छा नहीं लगेगा। तो दोस्तों इसके लिए जो मैं आपके लिए कॉपीराइट फ्री 25 साउंड इफ़ेक्ट्स लेके आया हूँ, जिससे जो आपका वीडियो जो है बहुत ही अच्छा दिखेगा। तो दोस्तों कौन से 25 साउंड इफ़ेक्ट्स है जान लेते हैं। तो दोस्तों नंबर 1 साउंड इफ़ेक्ट है हमारा गन शॉट। साउंड इफेक्ट है हमारा फनी बेल। साउंड इफेक्ट है हमारा Oh no! नो सीन चेंज। अभी तक जो आपको जो है 4 साउंड इफेक्ट बता दिए, लेकिन दोस्तों अभी मैंने 21 साउंड इफेक्ट्स बताए नहीं है। तो दोस्तों मैं 21 साउंड इफेक्ट अगर आपको बताऊंगा तो आप जो है बोर भी हो जाओगे और जो है आपको जो है अच्छा भी नहीं लगेगा। तो दोस्तों आपके के जे मैं उसको डाउनलोड करने की प्रोसेस बता देता हूँ और खुद जो आप सुन सकते हैं। तो दोस्तों उसको डाउनलोड करने के लिए आपको जो डिस्क्रिप्शन को ओपन करना है। जैसे आप डिस्क्रिप्शन को ओपन करेंगे, लिंक वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपको एक लिंक मिल जाएगी, उस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको जो डायरेक्टली ब्राउजर में लेके जाके वहाँ पे जो है डाउनलोड वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो उस पर आपको सिंपली डाउनलोड कर लेना है। 1 MB का है वो फाइल है और उसमें जो है 25 जो है फनी मीम्स या फिर कोई भी साउंड इफेक्ट्स आपको मिल जाएंगे। बहुत ही अच्छा है दोस्तों, आप जो है प्लीज़ इसको डाउनलोड कर दीजिए, अपने वीडियो में यूज़ कर दीजिए। ठीक है, तो एंड तक आप देख ही रहिए। तो आज के विनर का नाम भी आप देख लीजिए। उनका नाम है रिकू TALKZ। ठीक है, इनके चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाइए और उनके चैनल को सपोर्ट कीजिए। अगर आप भी अपने चैनल का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में डालना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट सेक्शन में जाके आपको एक प्यारा सा कमेंट कर देना है। बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।